क्योंकि गुरु साहब का कहना सी कि जिहड़े सुरमे आ ਉਹ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਮੈਦਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਦੋ ਦੋ ਹੱਥ ਕਰਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਇਸ ਸਥਾਨ ਨੂੰ ਚੁਣਿਆ ਸੀ 35,000 ਦੀ ਫੌਜ ਦੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਇੱਥੇ ਜੰਗ ਗੁਰੂ ਜੀ ਲਈ ਪੈਦਲ ਹੀ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਆਏ ਅਤੇ ਲੱਲਾ 'ਤੇ ਅਜਿਹਾ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹ ਦੋ ਫਾੜ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਅਤੇ ਤਣੇ ਬਹੁਤ ਵਿਸ਼ਾਲ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਥੱਲੇ ਤੱਕ ਵਧੇ ਹੋਏ ਆ ਇੱਧਰੋਂ ਵੀ ਤਣੇ ਫੁੱਟ ਕੇ ਉੱਪਰ ਤਾਂ ਇਹ ਤਾਂ 1273 ਸ਼ਹੀਦ ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਆਪਣੇ ਹੱਥੀਂ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤਾ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਵਾਗਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਰਾਗੀ 'ਤੇ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਸਥਾਨ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ ਪਹਿਲੀ ਕਲੀਅਰ ਕਰਦਾ ਜੀ ਇਹ ਸਥਾਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਾਰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਾਰਗ ਦੇ ਕੇਵਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਲੱਖਣ ਅਤੇ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਕੁਛ ਇਨਫੋਰਮੇਟਿਵ ਅਤੇ ਕੁਝ ਵਧੀਆ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਦੀ ਸਾਂਝ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਆਪਾਂ ਸਾਂਝ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਜੀ ਪਿੰਡ ਮਹਿਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਘਰ ਸਥਿਤ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ ਦਰਸ਼ਨ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਪਾਵਾਂਗੇ ਸਾਂਝ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ 3-4 ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਓਗੇ 6ਵੇਂ ਅਤੇ 7ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਸਿੱਧੂਆਂ ਨੂੰ ਵਸਾਇਆ ਸੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅਤੇ ਕੀ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਵਰ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਜੰਗ ਲੜੀ ਸੀ 6ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਉਸ ਜੰਗ ਦਾ ਸਾਰਾ ਵਰਣਨ ਉਹ ਆਪਾਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਾਂਗੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ 2-3 ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਾਂਗੇ ਸੋ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਰਹੋ ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਚੈਨਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਤਾਂ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਿਓ ਵੀਡੀਓ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ ਜੀ ਅਤੇ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਿਓ ਚਲੋ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਸਤੇ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇ ਦਾਂ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਰਸਤੇ ਹੋ ਕੇ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਬਠਿੰਡੇ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਹ ਪਿੰਡ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਤੋਂ ਤਕਰੀਬਨ 2 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੀ ਦੂਰੀ 'ਤੇ ਆ ਰਾਮਪੁਰ ਫੂਲ ਤੋਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਰਾਮਪੁਰ 2 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰੀ ਆ ਉਹ ਵੀ 2 ਕਿਆ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਆ ਜਾਂਦਾ ਗਾ ਜੀ ਇੱਥੋਂ 2 ਰਸਤੇ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰਸਤਾ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਛੋਟੇ ਗੁਰੂ ਸਰ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ 1 ਰਸਤਾ ਸਿੱਧਾ ਨਿਕਲਦਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ 3ਜਾ ਰਸਤਾ ਗਾ ਇਹ ਜਾਂਦਾ ਗਾ ਵੱਡੇ ਗੁਰੂ ਸਰ ਨੂੰ ਚਲੋ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਸ ਰਸਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਾਂ ਆਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਡਿਉੜੀ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਅਤੇ ਉੱਪਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ 6ਵੀਂ ਮਹਾਰਾਜ ਪਰ ਨੀਚੇ ਥੱਲੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਤੰਬੂ ਸਾਹਿਬ ਚੱਲ ਕੇ ਆਪਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਇੱਧਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਬੇਰੀ ਨੂੰ ਇਸ ਸਾਹਮਣੇ ਰਸਤਾ ਜਾਂਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਬੇਰੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਵੀ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਦੱਸਾਂਗੇ ਇਤਿਹਾਸ ਸੋ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਆਪਾਂ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਸਾਂਝ ਇਸ ਧਰਤੀ ਨੂੰ 6ਵੇਂ ਅਤੇ 7ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਚਰਨ ਛੋਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੈ ਜੀ ਚਰਨ ਛੋਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਇਹ ਧਰਤੀ ਹੈ ਅਤੇ 6ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਇੱਥੇ ਜੰਗ ਲੜੀ ਸੀ 2 ਘੋੜਿਆਂ ਦੇ ਬਾਬਤ ਜੰਗ ਹੋਈ ਸੀ ਕੀ ਸੀ ਸਾਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਚਲੋ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਬੋਰਡ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਸਾਂਝ ਡਿਉੜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਐਂਟਰ ਹੁੰਦੇ ਹੀ ਇੱਧਰ ਨਾਲ ਹੀ ਸਰੋਵਰ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਧਰ ਲੰਗਰ ਹਾਲ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਇੱਧਰ ਸਰੋਵਰ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਾਫ਼ ਸਰੋਵਰ ਹੈ ਤਾਜ਼ਾ ਪਾਣੀ ਛੱਡਿਆ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜਦੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਊਂਗੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਲਕੁਲ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੋਰਡ ਆ ਉਹ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਬੋਰਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਜੀ ਅਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਸਰ ਇਹ ਸਥਾਨ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਗੁਰੂ ਸਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ 2 ਗੁਰੂ ਸਰ ਨੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਧੂਆਂ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਆ ਉਹ ਸਥਾਨ ਹੈ ਉਸ ਸਥਾਨ ਦੇ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ ਜੀ ਛੋਟੇ ਗੁਰੂ ਸਰ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਕੱਲ੍ਹ ਆਊਗੀ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 5 ਵਜੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਓ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਵਾਂਗੇ ਵੱਡੇ ਗੁਰੂ ਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਸਰਵਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੰਜ ਪਿਆਲੇ ਪੰਜ ਪੀਰ ਛਠਮ ਪੀਰ ਬੈਠਾ ਗੁਰ ਭਾਈ ਅਰਜਨ ਕਾਇਆ ਪਲਟਕੈ ਮੂਰਤ ਹਰ ਗੋਬਿੰਦ ਸਵਾਰੀ ਚਲੀ ਪੀੜੀ ਸੋਢੀਆਂ ਰੂਪ ਦਿਖਾਵਣ ਵਾਰੋ ਵਾਰੀ ਦਲ ਭੰਜਨ ਗੁਰਸੂਰਮਾ ਵੱਡ ਯੋਧਾ ਬਹੁ ਉਪਕਾਰੀ ਇੱਧਰ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਹਮਣੇ ਬੋਰਡ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਜਿਸ ਇਤਿਹਾਸ ਉੱਪਰ ਸੰਖੇਪ ਨਾਲ ਸਮਝਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿ ਇਤਿਹਾਸ ਜਿਹੜਾ ਵਿਸਥਾਰ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕਾਬਲ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਸੇਠ ਕਰੋੜੀਮਲ ਸਮੇਤ ਆਪਣੀ ਕਿਰਤ ਕਮਾਈ ਨੂੰ ਸਫਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਦਸਵੰਧ ਦੀ ਮਾਇਆ ਵਿੱਚ ਸ੍ਰੀ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਲਈ ਭੇਟਾ ਕਰਨ ਲਈ 2 ਵਧੀਆ ਅਰਬੀ ਘੋੜੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸਨ ਅਤੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸਨ ਜੀ ਤਾਂ ਲਾਹੌਰ ਜਦੋਂ ਉਹ ਪਹੁੰਚਦੇ ਤਾਂ ਲਾਹੌਰ ਪਹੁੰਚਣ ਦੇ ਉਪਰੰਤ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਮੁਗਲ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਉਹ ਘੋੜਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਬੇਈਮਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਘੋੜੇ ਆ ਉਹ ਖੋਹ ਲੈਂਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਣਾ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਗੁਰੂ ਜੀ ਲਈ ਭੇਟਾ ਹਨ ਲਿਜਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਨਾ ਕਰੋ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਘੋੜੇ ਜਿਹੜੇ ਖੋਹ ਕੇ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਸੂਬੇਦਾਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਅਨਾਇਤ ਉਲ ਖਾਨ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਤੇ ਇਸ ਘਟਨਾ ਉਪਰੰਤ ਸੰਗਤ ਉਦਾਸ ਹੋ ਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਪਾਸ ਸੁਧਾਰ ਪਹੁੰਚੀ ਸੰਗਤ ਦੇ ਨਾਲ ਆਏ ਉਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਮਸੰਦ ਭਾਈ ਬਖਤਮਲ ਅਤੇ ਭਾਈ ਦਇਆ ਚੰਦ ਜੀ ਨੇ ਬੜੀ ਨਿਮਰਤਾ ਸਹਿਤ
आके गुरु जी को बेनती की। गुरु जी असी आप दी भेटा वास्ते दो कीमती घोड़े लेके आ रहे सन, जो रास्ते विच मुगल फौजा ने खो ले। संगत दी भावना है कि आप उन्हां दे उपर सवारी करो। गुरु जी ने कहा कि संगत दी भेटा उदों ही प्रवान हो गई सी जदों तुसी घरों तुरे सी, पर जे ये भावना है तो यह भी जरूर पूर्ण होगी। इतिहास का बोर्ड संखेप के सामने लिखा हुआ, घोड़े गुरु घर पहुँच जाएंगे। इं गुरु जी ने भाई विधि चंद जी को थापड़ा दे के पहला घोड़ा घाई बन के दूजा घोड़ा ज्योतिषी बन के वह वापस लेके आए सन। तो इस तो बाद इन्हों कीमती घोड़ों के नाँ जोड़े वह दिलवाग तो गुलवाग से। इस समय गुरु जी पिंड भाई रूपे विराजमान सन। जो भाई इधर दिने का गुरु जी दिने कंगड़ वाली साइड आए सन, जो ये सारा वार्तालाप है ये उस समय गुरु जी भाई रूपे विराजमान सन, जो कि अज भी इतने पिंड एक स्थित है। तो भाई विधि चंद जी के इस बहादुरी के कारनामे तो बाद शाहजहान बादशाह कपड़े सने अग लग गई, तो वह काबल दे लल्ला बेग न बहादुर जरनैलों से 35,000 की जी देखो फौज लिखा हुआ 35,000 की फौज के नाल लैके इतने जंग लिया गया। तो गुरु जी ने जानी जान सन इस स्थान नूं चुनिया, तो इत्थे बहुत भारी जंग हुंदी है। तो जे इस बोर्ड के दूसरे पासे संपूर्ण जो जंग की जी ब्योंदबंदी वो बारे दसा है कि भावें जो गुरु साहब जी ने जंग लड़न की कह दिता सी, तां इस तों बाद राय जोत ने गुरु जी ने बेनती की कि महाराज किले के अंदरों ही आप जंग लड़िए सेफ रहेगी। तो गुरु जी ने राय जोत नूं कहा कि सूरमे जिहड़े किलियां विच नहीं वह खुले मैदान विच जंग करदे हन। तां इस तों बाद गुरु जी भाई रूपे तो चल के महाराज पिंड के बाहर बाहर इस स्थान पर ब्योंतबंदी मोर्चाबंदी की जी। तो उधर लल्ला बेग की अगवाई में मुगल फौज जी पहुँच के मोर्चाबंदी करके अपना सूइया हसन खां भेजा। हसन खां ने वापस जाके गुरु जी की तारीफ की, जिसते काबली बेग ने इसते जड़े सी कोड़े मरवाए थे, क्योंकि उन्हें जाके गुरु साहब की उत्थे तारीफ की। वह गुरु साहब की शरण च आ गया तो गुरु जी ने वचन किया कि तैनू काबल की सूबेदार मिलेगी। इधर सिख योधे केवल 3,000 फौज सन, तो 500 जी वो फौज से वह योधे राय योधे की सी, तो भरा जोड़ा सी वो को 4,000 योधे तान तली धर के जी जान तली धर के वह लड़े। तो गुरु जी फौज की बहादुरी नाल जंग किया, 35,000 मुगल दौजा से उन्होंने बुरी तरह हराया। जी जंग सी उहदे विच भाई विधि चंद जी हत्थों हसन बेग मारिया गया, तो भाई जेठा जी हत्थों कासम बेग, तो राय जोधा हत्थों कमर बेग मारिया गया। तो लल्ला बेग के वार नाल गुरु जी का घोड़ा जिहड़ा गुलवाग सी उह शहीद हो गया सी। हुण गुरु जी पैदल ही मैदान विच जंग विच आए, तो लल्ला ते अजिहा वार किया कि वह दो फाड़ हो गया सी। काबली बेग भी गुरु जी हत्थों मारिया गया, इं सारे जोड़े जरनैल से उन्होंने खान जरनैल से वो सारे मारे गए, तो शाही फौजा भाजट पै गई। इस बाद जंग में भारी गिनती शाही फौज मारी गई, तो बाकी जाना बचा के भज गए। हसन खां ने गुरु जी शरण पै के काबल का सूबा होने का वर प्राप्त किया कर लिया, तो काबल का सूबेदार बनया। इधर गुरु जी ने जंग फतेह होने उपरंत सारे जेडे मुगल फट्ट योधियों की संभाल की, मुगल फौजियों दाशा जो खूह दफन करवा दिखा सी, वह खूह चल के आपू अगे दर्शन करवावे जिथे सारिया जगिया लाशा वह दफन कीतिया गई। तो स्थान जंगली चुनिया जाता जी, तो जिद मोहनक्या ने वर्ड मैं रिपीट कर रहा, मोहनक्या ने इस जंग में गुरु साहब जी का साथ दिता से जंग जीती सी। तो मोहनक्या के हुण अगे चल के फिर जिहड़ी सिद्धू वंश आ वह प्रफुल्लित हुंदी आ, उहदा इतिहास आपां अगली वीडियो दे विच कल वाली आने वाली वीडियो दे विच पावांगे। जदों आपां हुण इस तों बाद जावांगे जी छोटे गुरु सर दे दर्शन करन, ते इत्थे गुरद्वारा टिब्बा साहिब भी आ तुहानूं उहदे भी दर्शन करवावांगे। इस वीडियो दे विच इतिहास नाल संबंधित है, ते पहलां पा जो दरबार साहिब दे अंदर चल के गुरु ग्रंथ साहिब जी नूं नतमस्तक हुंदे मत्था टेकीए, बाकी आपां इतिहास दी सांझ कंटिन्यू रखदे हां इस वीडियो दे विच। हाँ, तो इस तरह इस स्थान नूं जिहड़ा चुनिया जांदा जंगली, छेवें पातशाह जी ने इत्थे जंग लड़ी सी, ते 35,000 मुगल फौज लिखा गया, 35,000 मुगल फौज तावा बोलदी है इत्थे, जिहदे विच मालवे की धरती के उपर छेवें पातशाह जी ने यह जंग लड़ी सी, ते जिहदे विच मोहनक्या ने साथ दिता सी गुरु साहब जी का इस जंग विच। ते
आज आप अगे चल के इतिहासिक बेरी के भी दर्शन करवाने की है इतिहास। आज आप अगे चल के करते हैं सर्वर इधरों जो आप दरबार साहब तो ड्यूटी साहब तो बाहर आ जाने तो बिल्कुल ये सामने रास्ता जाता है तो इधर बोर्ड भी लग्या हुआ लिख के गुरद्वारा शीशगंज और इतिहासिक बेरी जो शहीद सिंह तो मुसलमानों ने जोड़े एक खूह के दफन कर दिता जाता है तो शहीद जोड़े सिंह होए होंगे उन्होंने एक जगह के उपर अंगीठा साहब बना के उन्हों का संस्कार किया जाता वो गुरद्वारा साहब भी इधर सुशोभित है तो उस इतिहासिक बेरी के हम आप दर्शन करवावे जिते गुरु साहब अपना घोड़ा मानते हैं बहुत ही ज़्यादा विशाल बेरी आ तो आज आप चल के दर्शन करवाने बिल्कुल सामने हम इधर बेरी साहब रह जाता वो बाहरों बेरी साहब का तुम रूप देख सकते हो शायद देख पा रहे हो वो बिल्कुल सामने वाहन के नाल वो बेरी साहब आ बहुत ही ज़्यादा विशाल है अंदर नेड़े चल के भी आप दिखाने ये सामने वो इतिहासिक बेरी है जिते गुरु साहब जो अपना घोड़ा बांधे होंगे से दर्शन कर रहे हो थड़े दे उपर बिल्कुल ये जड़ा है तो तने बहुत विशाल ने जिवें देख रहे थले तक वधे होया इधरों भी तने फुट के उपर तक कोई सपोर्ट तो नहीं है जिवें आपां पहलां सानूं कई गुरु घर दे विच बेरी साहब दे दर्शन कराए जिथे सपोर्टां लई क्योंकि साइज़ है जिहड़ा वह ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा विशाल है बेरी इस सीरीज़ के तहत तीन वीडियोज़ आनगियां अपने महाराज पिंड दे विच्चों ही क्योंकि अलग अलग गुरु घर ने होर छोटे तो बाद आपां छोटे गुरु साहब साहब जिथे आपां जिहड़ा सिद्धुआं नूं किवें वर मिलदा है वह सारा इतिहास सरवण करवावांगे उस इतिहास दी आपां सांझ पावांगे ते इस तों बाद किवें सिद्धुआं ने इस एरिए दे विच अपना राज भाग स्थापित किया महाराज दे विच्चों किन्ने पिंड निकल के वसे वह सारी जिहड़ी सांझ आ वह आपां अगली वीडियो दे विच पावांगे ते हुण तुसीं दर्शन कर रहे हो उस बेरी साहब दे जिथे छेवें पातशाह अपना घोड़ा बांधे होंदे सन बेरी साहब के दर्शन करने उपरंत बिल्कुल जो आप सामने जावे तो इधर ही वो स्थान है जी गुरद्वारा शहीद ग्रंथ साहब आप इतिहास का बोर्ड इधर भी लगे हुआ है कि इतिहास जी इलाके की संगतान की सहायता नाल गुरु जी ने एक डूंगा खूह पटवाया जिस उपरंत जी मुगल फौजा शहीद हुई सन तो उन्होंने इतने दफन किया गया तो गुरु साहब जी ने खूह को बंद करा के उन्होंने उपर एक थड़ा चनवा के लकड़ा के बड़े ढेर में शहीद हुए सिंह जिन्हों में भाई जेठा जी भाई मंझ भाई मिथु भाई कतार भाई भूरा आदि प्रमुख सिंह समेत 1273 शहीद सिंह का अपने हाथी संस्कार किया इस खूह वाले स्थान पर अजक गुरद्वारा शहीद ग्रंथ साहब की सुंदर इमारत सुशोभित है नज़दीक ही वो पुरातन बेरी भी मौजूद है जिदे आपां पहला दर्शन करवाए हैं कि गुरु साहब जी आपका घोड़ा बांधे सन आज आप गुरद्वारा शहीद ग्रंथ साहब के दर्शन करवाई है गुरु महाराज का प्रकाश बिल्कुल उपर है जी ये इतने वो खूह सी तो उपर जिते थड़ा गुरु साहब जी ने चनवा के शहीद सिंह का संस्कार किया स्थान है उपर गुरु महाराज जी का प्रकाश है चलो आज आप मत्था टेकते हुए दर्शन करिए तो बेरी साहब का साइज तुम इधर भी आकार देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा विशाल आकार है बेरी साहब का जो सामने आप बिल्कुल चढ़ते हैं थड़ा साहब तो इधर जोत आ खूह शहीद जोत हमेशा ही इतने चलती रहती है जी क्योंकि अगे खूह इतिहासिक सो इस वीडियो के आप दर्शन करवाए ने जी कि जो छेवें पातशाह इधर मालवी की धरती आए होंगे तो किमें उन्होंने को सिख कुछ सिख उन्होंने फरियाद लेके पहुँचते हैं कि गुरु साहब असी तो अपने दसवंध के कीमती घोड़े लेके आ रहे थे वो मुगल फौज दे जिहड़ियां मुगलों के
खोले साथों तो ये तो बाद फिर होना घोड़ा लिए इतने जंग होंगी है तो जंग का स्थान खुले मैदान चुने जाता ना कि किसी किले क्योंकि गुरु साहब का कहना है कि जेड़े सुरमे आ खुले मैदान में ही दो दो हाथ करते हैं तो गुरु साहब जी ने इस स्थान में चुनिया जंग वास्ते तो तुहानू उस पवित्र बेई साहब के दर्शन करवाए ने जिथे गुरु साहब जी आपका जोड़ा घोड़ा वह बनते होंगे सन तो उस खूह तो उस स्थान के दर्शन करवाए जिथे जेडे मुगल फौज से उन्होंने दफनाया गया खूह के सिंघां दा संस्कार किया गया सीगा 1273 की संख्या जेकर मैं गलत नहीं है पहला मैं क्लीयर बोलिया सी उन्होंने सिंघां दा संस्कार किया गया सी उस स्थान के उपर जो इस जंग दे विच शहीद होए सन ते लल्ला बेग वर्गे जिहड़े जालम मुगल फौज से उन्होंने गुरु साहब जी ने इत्थे अंत किया सी ते जंग जीती सी। हुण आपां तुहानूं अगली वीडियो दे विच उस गुरद्वारा छोटे गुरु सर साहिब दे दर्शन करवावांगे ते इतिहास तो सांझ पावांगे कि किवें इस धरती दे उपर जिहड़ा सिद्धू सी सिद्धू गोत जिहनूं आपां अज जाणदे हां कि सरनेम चलदा वह किवें आबाद हुंदे हन क्योंकि पहलां इस एरिए दे विच जिहड़ा इह इलाका इह भुल्लरां दी थेह हुंदी सी इत्थे भुल्लर गोत दा ज़्यादा इत्थे वसनीक सी ते फिर किवें गुरु साहिब जी दे आशीर्वाद दे नाल इत्थे सिद्धू जंग करके जित के जिहदे विच जैद काला जैद पुराणा लिखा जाता गा वह मारिया जाता किमें अपनी जी इत होंद नूं बसाउंदे ने किमें इत्थे वसदे ने ते इस तों बाद किमें चौधर स्थापित हुंदी है ते सतवें पातशाह तो फूल नूं की वरदान मिलिया सी जिहदे करके अज सिद्धू गोत इन्ना प्रफुल्लित आ वह आपां तुहानूं अगली वीडियो दे विच दसांगे। मिलदे हां कल आपां अगली वीडियो दे नाल शाम दे 5 बजे वीडियो आजू चैनल ते जरूर देखियो सपोर्ट करते रहो चैनल नूं सबसक्राइब जेकर हजे तक नहीं किया तो चैनल नूं सबसक्राइब करना ना भुलो वीडियो बहुत बहुत शेयर करो ता कि होरां तक ये वीडियो पहुँच सके ये इतिहास पहुँच सके जेकर तुहाडा कोई महाराज दा जानकार है तो उन्हूं वीडियो जरूर भेजे ताकि उन्हां नूं पता लगे इस स्थान के इतिहास का तो तुसीं भी दस सको कि असीं भी इस स्थान का जिहड़ा इतिहास है वह जाणिया। वीडियो देखने लई धन्नवाद जी सत श्री अकाल।